अस्सलामुअलैकुम। हाँ जी, तो अभी बस कैसे हैं, सब अच्छा है। अच्छा, आज हमारे सेटअप पे कुछ बर्ड्स नए आ रहे हैं, ठीक है जी। वो अभी एक दोस्त है वो लेके आ रहा है, तो आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह तो बहुत ही खूबसूरत है हर लिहाज से। तो ये देखें, ये माशाल्लाह बहुत एक्टिव है। तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये भी अब आ जाएंगी, क्रुक हो जाएंगी। तो ये ले जी, हमारे बजरीज आ गए हैं। सोचा तो था कि आप भाई खुद ही देख लें, तो इससे पहले कि आपको दिखाया जाए हम ही आपको दिखा देते हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह जी बहुत खूबसूरत कलर में है। वेर ये देखें, बहुत नायाब किस्म के पीस हैं, ठीक है जी। तो ये एक है, समझ लेके वाइट एंड ब्लू स्काई। तो रेड आइज़ है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है, नायाब है। तो देखते हैं, जो ग्रीन शेड में है वो नर है, और जो वाइट और स्काई है वो मादी है। मादी रेड आइज़ है और ये ब्लैक आइज़ है। तो तकरीबन बच्चे जो ज़्यादा है ना वो अब रेड आइज़ ही मिलेंगे। तो बाकी अभी इन्हें केज में बड़े में छोड़ते हैं, तो देखते हैं क्या रिज़ल्ट निकलता है इंशाल्लाह। बाकी प्रॉपर वीडियो आपको मिलती रहेगी, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।